जब कोई लेटर ई, आई और वाई के साथ रहता है तो उसका प्रोनाउंसिएशन हमेशा सॉफ्ट साउंड के साथ करते हैं, और जब कोई लेटर ए, ओ, यू और कॉन्सोनेंट्स के साथ होता है तो उसका प्रोनाउंसिएशन हार्ड साउंड के साथ करते हैं। हेलो पेरेंट, वेलकम बैक टू माय चैनल। इंग्लिश में ऐसे बहुत सारे लेटर्स हैं जिनमें बहुत कन्फ्यूज़न होती है कि उनका प्रोनाउंसिएशन हिंदी के किस अक्षर से किया जाए। लाइक सी को कहीं पे स और कहीं पे क रीड करते हैं, तो कहाँ पे सी को स रीड करें और कहाँ पे सी को क रीड करें, आइए देखते हैं। जब सी के साथ ई, आई एंड वाई होता है तो सी को स रीड करते हैं, उसका प्रोनाउंसिएशन स से स्टार्ट होता है। और जब सी के साथ ए, ओ, यू एंड सारे कॉन्सोनेंट होते हैं तो वहाँ पे सी को क प्रोनाउंस करते हैं। एग्जाम्पल्स के साथ देखते हैं। CIRCUS, सर्कस। यहाँ पे इसको करकस नहीं पढ़ेंगे, यहाँ पे इसको सर्कस पढ़ेंगे क्योंकि सी के साथ आई है और यहाँ पे सी के साथ यू है, इसलिए यहाँ पे क प्रोनाउंस होता है, सर्कस। सेंट्रल, सी के साथ ई है, ई, तो इसको पढ़ेंगे सेंट्रल। नेक्स्ट है साइकिल, सी के साथ वाई है तो इसको सौ पढ़ेंगे, साइकिल। और सी के साथ यहाँ पे आपका कॉन्सोनेंट है, इस वजह से इसको क प्रोनाउंस करेंगे, CYCLE, साइकिल। सेलो, सी के साथ ई है तो यहाँ पे इसका प्रोनाउंसिएशन हम लोग सी से करेंगे, सेलो। साइबर, CYBER, सी के साथ वाई है तो साइबर, इसका प्रोनाउंसिएशन हम लोग साइबर करेंगे। सर्कल, यहाँ पे भी देखिए एक जगह पे सी को स और एक जगह पे सी को क हम लोग प्रोनाउंस करते हैं, तो सी के साथ आई है। मैंने अपनी लास्ट वीडियो में आपको बताया है कि सी को क पे कहाँ पे प्रोनाउंस करते हैं, किसके किसके साथ जब सी होता है तो उसका प्रोनाउंसिएशन हम लोग क से करते हैं, क से स्टार्ट करते हैं। तो आप उस वीडियो को जा करके जरूर देखिएगा मेरे चैनल पे। सर्कल। नेक्स्ट है सैलरी, CELERY, यहाँ पे भी सी के साथ ई है, इस वजह से इसका प्रोनाउंसिएशन हम लोग सी से करेंगे। सिटी, CITY, सी के साथ आई है, इस वजह से इसका प्रोनाउंसिएशन हम लोग स से करेंगे। तो ये कुछ वर्ड्स हैं, ऐसे बहुत सारे वर्ड्स हैं। तो आप अगर रूल्स को देखेंगे, रूल्स को अगर समझ गए होंगे तो आपको कोई कन्फ्यूज़न नहीं होगी। और यहाँ पे सी को क कब हम लोग प्रोनाउंस करते हैं, जब सी के साथ ए, ओ, यू एंड सारे कॉन्सोनेंट होते हैं तो सी को क प्रोनाउंस करते हैं। लाइक CAT, सी के साथ ए है तो सी इसको बोलेंगे क, कैट। इसको सैट नहीं पढ़ेंगे, हम लोग कैट पढ़ेंगे। कॉल, क्लॉक, सी के साथ आपका कॉन्सोनेंट है, इस वजह से इसको हम लोग क्लॉक पढ़ेंगे। कूल, इसको शूल नहीं पढ़ेंगे, हम लोग इसको कूल पढ़ेंगे क्योंकि सी के साथ ओ है हमारा। उसके बाद है केक। इस तरह से बहुत सारे वर्ड्स हैं, मैं आगे और भी लेटर्स के बारे में बताऊंगी, तो एंड तक मेरे वीडियोस के साथ बने रहिए। अब बात आती है जी की। जी जब आई, ई और वाई के साथ होता है तो उसका प्रोनाउंसिएशन ज से होता है, और जब वो ए, ओ, यू और कॉन्सोनेंट्स के साथ होता है तो उसका हार्ड साउंड ग, उसका प्रोनाउंसिएशन करते हैं। जैसे जी यहाँ ई के साथ है तो इसको हम लोग गेंटल नहीं पढ़ेंगे, इसको हम लोग जेंटल। जिराफ, जी यहाँ पे आई के साथ है तो इसका प्रोनाउंसिएशन जिराफ करेंगे। उसके बाद यहाँ पे जी वाई के साथ है तो इसका प्रोनाउंसिएशन हम लोग जिम्नास्टिक करेंगे। यहाँ पे भी जी वाई के साथ है तो इसका प्रोनाउंसिएशन भी हम लोग जिम करेंगे। तो जब जी हमारा आई, ई और वाई के साथ होता है तो उसका प्रोनाउंसिएशन हम लोग ज से करते हैं, वो एक सॉफ्ट साउंड है। और जब जी हमारा ए, ओ, यू और कॉन्सोनेंट्स के साथ होता है तो हार्ड साउंड ग, उसका प्रोनाउंसिएशन करते हैं। लाइक जी ए के साथ है तो इसको हम लोग जेट नहीं, इसको हम लोग गेट पढ़ेंगे। जी यहाँ कॉन्सोनेंट के साथ है तो इसका प्रोनाउंसिएशन ग्लो होगा। जी यहाँ कॉन्सोनेंट के साथ है तो इसका प्रोनाउंसिएशन हम लोग ग्रेट पढ़ेंगे, इसको ग्रेट। यहाँ पे जी ए के साथ है तो इसको हम लोग गैस पढ़ेंगे, और यहाँ पे जी ओ के साथ है तो इसको हम लोग गोट पढ़ेंगे। तो आपने देखा
कि कैसे जी के दो साउंड हैं, एक सॉफ्ट साउंड है और एक हार्ड साउंड है। एक इम्पॉर्टेंट बात आपको बता दूं कि जी का सॉफ्ट साउंड और हार्ड साउंड हमेशा 100% नहीं होता है कि 100% हर वर्ड में आई, ई और वाई के साथ उसका प्रोनाउंसिएशन ज ही हो और ए, ओ, यू और कॉन्सोनेंट्स के साथ उसका प्रोनाउंसिएशन हमेशा ग हो। जैसे कि मैं अभी बताऊं आपको, गेट जी ई के साथ है, GET, तो इसको हम लोग जेट नहीं पढ़ेंगे, इसको हम लोग गेट पढ़ते हैं। और GIFT में यहाँ पे आई के साथ है, लेकिन इसका हम लोग जिफ्ट इसका प्रोनाउंसिएशन नहीं करते, इसको हम लोग गिफ्ट पढ़ते हैं। तो इस तरह से मैंने आपको पहले ही चूँकि बता दिया है कि 90% स्पेलिंग्स, 90% वर्ड्स के साथ ऐसा होता है कि आई, ई और वाई के साथ हमेशा सॉफ्ट साउंड निकलता है और ए, ओ, यू के साथ हमेशा हार्ड साउंड निकलता है। अगर कोई कन्फ्यूज़न हो आपको तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे पूछ सकते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग। हैप्पी पेरेंटिंग।